जी मेरी तरफ से सबको सलाम आदाब। मैं सलमून तबला मेकर लाहौर से। आज हमने एक डी शार्प का वर्का रेडी किया है, तो मैं आपके सामने उसका टोन आप देखें, उसकी गुंदाई हंटर वाला बनाया है। ये हमारे बड़े प्यारे भाई हैं पेशावर से, असद भाई। ये खाली वर्का उनको हमने यानी कि कार्गो के ज़रिए या टीसीएस के ज़रिए हमने उन्हें भेजना है। ये सिर्फ वर्का उतार कर उनको, ये डी शार्प का हमने बनाया उनके लिए। आप की खिदमत में टोन चेक करिएगा। इसकी आवाज़ और ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा और अपनी राय से आगाह कीजिएगा। ओके जी, खुदा हाफिज़।